तो गाइस आज हमारे पास आई है रॉयल एनफील्ड सुपर मीटियोर 650, जिसमें हमने इंस्टॉल करें एग्जॉस्ट, टोर्नेडो एग्जॉस्ट है। तो इसके जो पुराने वाले स्टॉक एग्जॉस्ट है वो हमने इसमें पैक कर दिए। और अब मैं आपको जो हमने इसमें एग्जॉस्ट इंस्टॉल करे हैं उनका साउंड सुनाता हूँ। उससे पहले हमने इसमें मिरर भी इंस्टॉल करा है, 12 इंच वाले मिरर देख सकते हो, जिनसे इनका लुक काफ़ी अच्छा आता है और काफ़ी छोटे से भी है तो लुक भी अच्छा लगता है, उसमें व्यू भी आपको सही मिलेगा। ये देखो, अब मैं आपको इससे एग्जॉस्ट का साउंड सुनाता हूँ।